कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अपने घर में ठीक होंगे। हम यहाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। सीरियसली ठीक है। हम जमीन पे बैठे हैं, खाने को कुछ नहीं है हमारे पास क्योंकि किचन बंद है। और जैसे आपने देखा बाहर बहुत गंदा स्टॉर्म आ रहा है। 4 जगह से फूड ऑर्डर कर चुके हैं, सब जगह से कैंसिल। तो जैसे कि आपने देखा इतना स्टॉर्म आ रहा था कि कुछ खाने, और गौरव ने किचन का काम जल्दी शुरू कर दिया था, तो इसलिए खाने के लिए हमारे पास कुछ अभी था ही नहीं, हमने बनाया भी नहीं था और फ्रिज में भी कुछ नहीं था क्योंकि क्या कहते हैं, टाइम ही नहीं में मिला। तो इसलिए फिर हम ये चटर पटर खा रहे थे बैठ के, मोनाको, एथलीज और सारा कुछ। मोनाको खा लो खा लो। तो फाइनली युवान भी उठ गया और फूड भी ऑर्डर हो गया हमारा, क्योंकि इतना स्टॉर्म आ रहा है तो फूड ऑर्डर नहीं हो रहा था। एक्चुअली प्रीति ऑर्डर कर रही थी तो फूड ऑर्डर नहीं हो रहा था, मैंने ऑर्डर किया तो ऑर्डर हो गया और फूड आने भी वाला है। तो हमारे पास सब खाना होगा खाना खाने के लिए, क्योंकि मेरे पास खाना ही नहीं था, है ना युवान? युवान का है, युवान के लिए तो बना हुआ है। वो देखना प्रीति अब गौरव की हेल्प करिए। ए प्रीति, हाँ क्या हो रहा है? इंजीनियरिंग हो रही है। युवान चलो चलिए चलो। तूने तो इतना तो बड़ा सा थैंक यू बोलना था, ये तो जरा सा थैंक यू था। इंजीनियरिंग की पढ़ाई हो रही है मुझे तो लग रहा है। हाँ प्रीति, ओ आगे स्टॉप साइन पकड़ के करने जो कि तो करी हुई नहीं बस हो गया। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अपने घरों में ठीक होंगे। हम भी यहाँ बिल्कुल ठीक है। हो गई है नेक्स्ट मॉर्निंग। तो कल ना बहुत ही ज़्यादा स्लो डे था। स्लो डे दो तरीके से, एक तो स्टॉर्म आ रहा था तो वैसे ही हम अंदर बैठे रहे, और गौरव टाइल्स लगा रहा था। जैसे आपने देखा सारी टाइल्स लग गई हैं किचन में, तो ऑलमोस्ट किचन का काम डन हो गया है। तो आज किचन हमने ऑन करी है। तो सुबह उठते सबसे पहले मैंने पता क्या काम किया, आज खाना बनाया। तो मैंने बनाया राजमा चावल, और साथ ही क्योंकि परसों ईस्टर है तो मैंने ईस्टर के कपकेक्स आज बनाने के लिए रख दिए हैं, क्योंकि फिर मैं कल आइसिंग करूँगी। तो मेरे नेबर्स में बच्चे हैं और फ्रेंड्स वगैरह के लिए तो ईस्टर के कपकेक्स बना लिए हैं मैंने। अभी एक्चुअली दोपहर हो गई है, गुड मॉर्निंग नहीं है, सॉरी फ्रेंड्स, इट्स गुड आफ्टरनून। तो अभी लंच करेगा युवान और उसके बाद हमने जाना है, आज हमने अपना टैक्स फाइलिंग के लिए जाना है, हमने अभी तक नहीं किया है तो आज हम वो करेंगे। तो चलिए, तो सारा बोल दिया फटाफट। तो चलिए चलते हैं, करते हैं ये छोटे छोटे सारे काम, क्योंकि हमारी 2 बजे की अपॉइंटमेंट है। ऑलरेडी 1:15 हो चुके हैं, 1:15 हो चुके हैं। तो चलिए चलते हैं और फटाफट ये सारे काम करते हैं। ये बना लिए मैंने कपकेक्स, इनकी आइसिंग करूँगी सुंदर सी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की, बिकॉज इट्स स्प्रिंग। चाहे मैनिटोबा विनिपेग में स्प्रिंग नहीं है, बट एक्चुअली इट्स स्प्रिंग। तो फिर सुंदर सुंदर कलर्स करेंगे, आपको दिखाऊंगी। ये लगी है युवान के खाने की प्लेट। तो चलिए युवान को खाना खिलाते हैं, उसके बाद हम चलते हैं फटाफट से अपना टैक्स फाइलिंग के लिए। तो जी चलो हम चलते हैं टैक्स फाइल करने। टाइम हो गया हमारा टैक्स फाइल करने जाने का। ये चेमड़ी सी ना बड़ा तंग कर रही है आज मेरे को। क्यों दुखी हो गौरव? क्यों दुखी हो? आगे जी हम टैक्स फाइल करा के स्नो का हाल देख लो। अब गौरव करेगा स्नो क्लीन, इसलिए गौरव दुखी है एक्चुअली। चलो जी खोलो घर, चले अंदर। घर आते इतनी ज्यादा भूख लग रही है ना, ऐसे पेट में ना, मैं चूहे कूद भी नहीं रहे, पता नहीं क्या ही कर रहे, समझ ही नहीं लग रही मुझे। तो मैंने बनाए थे, जैसे मैंने बताया, राजमा चावल। ये डाल लिया प्लेट राजमा चावल, साथ में कच्चे कच्चे से प्याज। चलो खाना खाते हैं पहले, हैं गौरव? युवानी को भी ले आना। खाना खाने के बाद थोड़ी देर शाम में दोपहर में सो गई थी, और उसके बाद ये हम लग गए हैं हमारी आइसिंग करने, और युवान को भी मेरे साथ आइसिंग करानी थी। तो ये बड़ा मिलके मेरे साथ काम कराता है और मुझे बहुत अच्छा भी लगता है। तो ये हम मिलके कर रहे थे आइसिंग की तैयारी। Very good. Very good. Wow. Yes. Where did you throw this piece? मेरे ध्यान से अंदर ना हाथ डाल दो।
बी केयरफुल, उन्हें एकदम हाथ मारना। Tastes good? Perfect. It tastes good? Did you like it? Yeah, you're my icing tester. That's it. You already had milk. तो गाइस रात के अभी बजे हैं 11:30। भूख तो नहीं लग रही थी। गौरव एक्चुअली खेल रहा है गेम बैठ के, तो फिर मैं बना रही हूँ वही हमारे उस दिन जो गौरव ने डीकंस्ट्रक्टेड सैंडविच बनाए थे, तो मैं डीकंस्ट्रक्टेड नहीं बना रही हूँ, तो मैं सिंपल से वेजिटेबल सैंडविचेस बना रही हूँ जो हम खाएंगे अभी। और उसके बाद मैं तो सो जाऊँगी। मेरी ऑलरेडी आइज़ देखो कैसे पफी पफी हो रही है। मैं जाके सोऊंगी। गौरव का भी पता नहीं वो खेलेगा कि सोएगा। ये बन रहे हैं मस्त से सैंडविच यार। ये ना मेरे फेवरेट सैंडविचेस है। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को ये वाला व्लॉग पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू मिनी जी व्लॉग। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।